پٹنہ تو شروع ہو گیا، دیکھتے ہیں کراچی تک ساتھ دیتا ہے میرا کہ نہیں۔ آدھے گھنٹے میں ایمسٹرڈیم کی فلائٹ نکل رہی ہے، تو سوچا اتنی دیر میں ایک چاکلیٹ چپ کوکی کھا لیں۔ صحیح ہے، سبے کا بہتر ہے۔ I'm here in Amsterdam. Meri Uber kahan hai? Thank you. You too. Thank you. اور جب آپ ایئر بی این بی سے جگہ رینٹ کرتے ہیں تو گھر تھوڑا سا ڈھونڈنا پڑتا ہے۔ مزے۔ یہ والا کمرہ میں لے لوں گا۔ یہاں کے لوگ تو پردہ ہی نہیں کرتے۔ یہ والا کمرہ ظاہر اور سارا کو دے دیتے ہیں۔ ظاہر اور سارا آج رات کو پہنچ رہے ہیں 10 بجے کے قریب۔ گاٹ اباؤٹ 9 آورز۔ ایئر بی این بی پہ یہ گھر 3 دنوں کے لیے تقریباً $550 کا تھا۔ اب آپ اس کو 4 لوگوں میں ڈیوائڈ کریں، یعنی کہ ایک دن کے لیے ایک انسان کے لیے 6500 روپے۔ نتھیا گلی میں تو کچھ ہوٹل رومز اس سے زیادہ مہنگے ہیں، اور وہ پھر بھی ہوٹل رومز ہیں، اور یہ پورا گھر۔ تو بیسکلی آئی تھنک اٹس اے گڈ ڈیل۔ مجھے کہیں سے بلی کی آواز آ رہی ہے۔ ہیلو، میرے پاس دلی کھانا نہیں ہے، اندر آنا ہے۔ سردی لگ رہی ہے۔ Such a cutie, why you such a clean wild cat? اچھا مجھے نکلنا ہے۔ کیا میں اس بلی کو گھر کے اندر چھوڑوں، کیا میں اس کو باہر نکالوں، اور کیا ایمسٹرڈیم کی بلیاں تمیزدار ہوتی ہیں، گھر کا خیال رکھتی ہیں؟ میں تو ادھر ہی چھوڑ کے جا رہا ہوں، پھر میں بند کر دوں گا دروازے، چلا جاؤں گا۔ ساتھ والی کی بلی تھی، میں نکل رہا تھا، وہ آئی تو اس نے کہا کہ پہلے ایک لڑکی رہتی تھی اس گھر میں جو اس کا خیال رکھتی تھی، تو بلی سمجھتی کہ اس کا اپنا گھر ہے۔ ڈروون وٹ پٹلوس، ٹماٹر جیسے لگ رہے ہیں، یا جاپانی پھل ہو سکتے ہیں۔ یہ تو مکھن لگ رہے ہیں، مکھن ہی ہوگا۔ فائنلی کچھ انگریزی میں ملا، اسٹرابری یوگرٹ کاجو۔ انٹرنیٹ پہ ریسرچ کی تو پتہ چلا کہ 90% لوگ یہاں پہ انگریزی بولتے ہیں۔ ایک لفظ نہیں سمجھ آیا کہ لوگ کیا باتیں کر رہے تھے۔ یہاں کے سوئچ الٹے چلتے ہیں، اس سے آف ہوتا ہے، اس سے آن ہوتا ہے۔ اوہ، بہت سردی ہے بھائی، میں تو اوپر لے رہا ہوں اور جا رہا ہوں کافی شاپ جہاں پہ یہاں کی کافی ملتی ہے۔ سننے میں آیا ہے کہ یہاں کی کافی کا آپ کے شعور پہ ایک خاص اثر ہوتا ہے۔ ماں، امی، پھر سے ساری باتیں جو نہیں کرنی تھی کر ڈالی۔ ماں، امی، آج پوری رات مجھے نیند نہیں آئی۔ ماں، امی، گھر پہنچا تو دروازہ کھولنے میں تھوڑی دقت پیش ہوئی، اور گھنٹا لگ گیا دروازہ کھولنے میں۔ امی، پھر ظاہر اور سارا پہنچے اور میں سو گیا۔ کل رات کو ہمارے سوتے ہوئے سب کچھ فریز ہو گیا۔ پرانا گزر چکا ہے وہ زمانہ، بدل چکے ہیں وہ ارادے، جو ہم سفر وہی ٹھکانہ۔ چل کے گوگل، واٹس دا ویدر لائک؟ کرنٹلی ان ایمسٹلوین اٹس 32 اینڈ کلاؤڈی۔ Today, it'll be cloudy with a forecast high of 39 and a low of 34. Ye Fahrenheit mein, in Celsius. 32 degrees Fahrenheit equals 0 degrees Celsius. 0 degrees Celsius. That's a Mercedes E-Class that's coming in. That's our Uber. Gaari ka number kya hai? Nahi, yahi hai. Kitni E-Classes aayengi is waqt? Hi, how's it going? Hey, fine. How are you? Ab hum aaye Rijks Museum. اس شرارتی کیوپڈ سے بچ کے رہیے گا، اگر اس کا تیر آپ کے جگر کے پار ہو گیا تو پیار میں لٹو ہونے کا اندیشہ ہے۔
इधर जो बाइक चलाने वाले हैं इनसे कोई पंगा नहीं लेना, इनकी एक अलहदा लेन है और ये किसी के लिए नहीं रुकते। अगर आपको लगता है कि आपको साइकिल चलानी आती है और आप यहाँ पे साइकिल चला सकते हैं तो आप बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि ये लोग प्रोफेशनल लेवल की साइकिलिंग करते हैं और ये बहुत एक ख़तरनाक ख्याल है, क्योंकि बहुत बुरा आपका एक्सीडेंट हो सकता है। इधर के 60% लोग अपना सफ़र साइकिल के ज़रिए करते हैं, यानी कि ये इनका शौक नहीं, इधर ये सफ़र करने का ज़रिया मामूल है। ज़मीन चपटी है और शहर छोटा, तो हर तबके का इंसान इधर इन्हें इस्तेमाल करता है। इस शहर में 400 किलोमीटर के साइकिल ट्रैक्स हैं। हर वक्त इंसान को होशियार रहना चाहिए, कोई पता नहीं कब आपके अंदर आके साइकिल बज जाए। ये साइकिल वाले तो अपने इशारों पे भी नहीं रुकते। बहुत सर्दी है, मैं अकेला नहीं हूं इसमें, साथ वालों के तुम्हें दिखाऊं कितने कपड़े पहने हैं। ये देखो 6-6, 7-7 लेयर से यहाँ पे एवरेज है भाई कपड़ों की। सबसे पहली चीज जो आपके मुंह की सुन होती है ना, वो आपकी नाक की टिप है। उसके बाद आपके एयर लोब्स फ्रीज होते हैं। उसके बाद आपके आपका जबड़ा जो है ना, वो हिलना मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल। अब हम जा रहे हैं तवायफों के अजायब घर। भाई लेफ्ट देखा तो तवायफ है, राइट देखा तो चर्च, नीचे देखा तो रंडखाना, तो आगे देख के अपना रास्ता चलते हैं। क्या खूबसूरत शहर है यार, वाह। सफर करने से इंसान अपनी दुनिया को एक नए नुक्ता नजर से देखने लगता है, है ना मानला? साहब जी नुक्ते नजरा ते बथेरे हो, मैं कहना साहब जी नुक्ते नजरा ते बेशक बथेरे हो, कोई चंगी लड़की लब जावे जिते लड्डू भी मिठे होन। वाह वाह मानला, थोड़ी कोड़ी कोड़ी ते थोड़ी मिठी मिठी, थोड़ी चंगी चंगी ते थोड़ी नंगी नंगी। गोरानों की जरूरी है भाई, गोरी और मुसलमान तो बहुत कम मिकदार में। कोई मसला नहीं साहब जी, उधर तो कलमा पढ़वा लवांगे। ले चल। ओ ये चक्कर, ओ तेरी खैर, ये दे चर्च है जी, कैथीड्रल है शायद। इंसान अपने खुदा को खुश करने के पीछे क्या क्या कर दिखाता है। लोग की कर बखानी नहीं, सही गल की थी शायद। घर जाके मुझे याद से नमाज का याद करें, पढ़ता ही नहीं कभी। ठीक है जाए। और अगले दिन सूरज ने अपनी रोशनी से हमारी दुनिया में फिर चांद पार दी। ए खुदा हम तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने हमें ये जिंदगी दी। आमीन। वैन गो म्यूजियम की क्यू में खड़े हुए हैं, बारिश हो रही है, एक हमारे पास छतरी है, उसी छतरी के अंदर हम तीनों घुसे में। चलो चलो चलो, और इकट्ठे मूव करना जरूरी है। ठंड भी बहुत है, ठंड भी बहुत है, बारिश भी हो रही है, बारिश भी हो रही है, गीले भी हो गए। द एलिमेंट्स आर अगेंस्ट अस, उम्मीद पे दुनिया कायम है सर। वैन गो तारीख में एक ऐसे फनकार की मिसाल है जिनको जीते जी दुनिया ने उनके काम पे दाद ना दी और इनको इस दुनिया से रुखसत होने के कुछ अरसे बाद एक अजीम आर्टिस्ट मान लिया गया। ओ हाँ, और इन्हें अपना कान काट के हरम में रहने वाली एक औरत को लेटर में भेजा। ये मेट्रोपॉलिटन है, कैफे डी पैरिस नहीं है। बाहर बैठने लगे थे क्योंकि हमने सोचा कि थोड़ी सिगरेटें पी सकते हैं, लेकिन ये बारिश होगी फिर से। एक ही दिन में सूरज भी निकला, बारिश भी हुई, फिर सूरज निकला, फिर बारिश हुई। तम्बाकू नोशी इतनी एडिक्टिव चीज़ है ना कि आप सर्दी में बारिश होते हुए भी अंदर नहीं बैठोगे क्योंकि आपने सिगरेट पीनी है। अगर आप यंग है ना और आपने अभी तक सिगरेट पीना, कूल लगते हैं, ठीक है, हाँ यार ठीक है, लेकिन इसकी जो दिक होती है ना उससे आपकी ज़िंदगी ख़राब है, आपके दोस्तों की ज़िंदगी ख़राब हो जाती है, आपकी बीवी की ज़िंदगी ख़राब हो जाती है। ये देखो तंबाकू नोश इंसान, वो डब्बी वाली सिगरेटें भी नहीं पीनी, रोल भी खुद ही करना है। खैर सिगरेट नहीं पीना ठीक है। और चॉकलेट विद व्हिप क्रीम बेटा, एलो एंज खान दी लोड़ा ए है। बॉन्ग हिट की आवाज़।
हाइजीन भरी दांत साफ किए पानी पिया योर सन इज वेरी ठीट माँ शायद किस्मत में है लिखा कि कोई रिश्ता नहीं टिकना उसने फोन किया मैंने नहीं लिया मैंने फोन किया उसने काट दिया उसने फेसबुक पे अनफ्रेंड किया मैंने फोन बुक से डिलीट किया फिर से मिसरा ये रिपीट किया जिसने गाने को कंप्लीट किया माँ अम्मी रिश्ता अच्छे घर की लड़की से करवाने का कोई फायदा नहीं है मैं गुम हो गया हूँ अभी हम और चॉकलेट पी रहे थे मैं अपना लाइटर शाइटर उठा रहा था मुड़ के देखा सारे गायब ये खड़े नहीं ये नहीं बहुत सर्दी है यार पी रहे हैं लोग बार के सामने पी रहे हैं हाँ ये सामने बैठे चर्स पी रहे हैं सारे चर्स पी रहे हैं कोई मसला नहीं है लेकिन हम नहीं चर्स पियेंगे आपसे चिल चिल स्टोन स्टोन होगी वकील अम्मी अपने अजीज की भी शादी अपने जैसे से करवाता नहीं कोई और बात करते अम्मी मेरी करतूत है मरासी मेरी जिंदगी मराशी अल्टीमेट स्टोर है ये शर्म आती है बताते माँ इस ट्रिप पे मुझे नोकिया 8 टेस्ट करने को मिला अच्छा फ़ोन है ये कैमरे का रिजल्ट है अगर आप देखते रहे तो फ़ोन अच्छा है और नहीं देखते रहे तो कह रहा था कि अगर आप देखते रहे तो फोन अच्छा है और नहीं देखते रहे तो ये वाला बटन है पिछले व्लॉग के लिए और ये वाला बटन है सब्सक्राइब करने के लिए खुदा हाफिज़